बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज की मेरी वीडियो बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और इस वीडियो के अंदर मैं स्मोकर्स कफ के बारे में बताने जा रहा हूँ और स्मोकर्स कफ की एक बहुत अच्छी होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। मैं हूँ डॉक्टर नसीम इकबाल गुमन और आप देख रहे हैं डॉक्टर नसीम एंड डॉक्टर रक्षा होम्योपैथी। व्यूअर्स, आपने अक्सर देखा होगा जो बहुत ज़्यादा सिगरेट पीते हैं और चेन स्मोकर्स होते हैं, 20 से 30 सिगरेट पीते हैं, तो वो आहिस्ता आहिस्ता उनका रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है या जो सांस लेने का निज़ाम है, उनके लंग्स और रेस्पिरेटरी सिस्टम जो है वो मुतासर होने लगता है और वो एक ख़ास किस्म की टिपिकल कफ जो है वो करते हैं, यानी कि वो खांसते रहते हैं और वो बड़ी ड्राई और टीजिंग कफ होती है। अक्सर आप उनके पास बैठें और वो स्मोकिंग करते हैं और वो साथ खांसना भी शुरू हो जाते हैं। व्यूअर्स, इस कफ को हम जो ड्राई टीजिंग कफ होती है इसको स्मोकर्स कफ कहते हैं और होम्योपैथी में इसकी बहुत अच्छी मेडिसिन मौजूद है जिससे उनकी स्मोकर्स कफ ना सिर्फ ठीक हो जाएगी बल्कि ये मेडिसिन आहिस्ता आहिस्ता उनको स्मोकिंग क्विट भी करवा देगी। व्यूअर्स, इसके साथ आप जानते हैं कि स्मोकिंग करने से जो है ना सिर्फ रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर्स आते हैं, इवन कार्डिक डिसऑर्डर्स भी उनको फेस करना पड़ते हैं, यानी कि दिल के अमराज भी। मींस कि उनकी हार्ट बीट जो है वो अक्सर इरेगुलर रहती है, वो अक्सर तेज़ हो जाती है जिसको हम टैकीकार्डिया कहते हैं, या बाज़ दफ़ा वो बिल्कुल स्लो हो जाती है जिसको हम ब्रेडिकार्डिया कहते हैं। और स्मोकर्स को व्यूअर्स आपने अक्सर देखा होगा कि उनको बहुत ज़्यादा सांस चढ़ता है। वो जब भी थोड़ी सी एक्सर्शन करें या सीढ़ियाँ चढ़ें तो उनको सांस चढ़ने लग जाता है। तो व्यूअर्स, ये होम्योपैथिक मेडिसिन जिसका नाम टबैकम है, ये स्मोकर्स कफ के लिए ना सिर्फ बेहतर है बल्कि ये उनके हार्ट को भी रेगुलेट करती है। ये जो उनकी सांस चढ़ जाने की प्रॉब्लम है या सांस तेज़ी से आना, उनकी पल्स इरेगुलर रहना, उसको भी ठीक करती है। तो व्यूअर्स, टबैकम 200 लेनी है और सिर्फ एक बार दिन में लेनी है। आप किसी वक्त भी ले सकते हैं, 2 या 3 कतरे 1 चम्मच पानी के अंदर डाल के। और व्यूअर्स, ये मेडिसिन बिल्कुल साइड इफ़ेक्ट फ्री है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। और व्यूअर्स, इस मेडिसिन को लेने से कुछ दिनों के बाद ही आपकी कफ बहुत बेहतर होना शुरू हो जाएगी और आपके हार्ट सिम्टम्स भी बहुत बेहतर होना शुरू हो जाएंगे। व्यूअर्स, इसको कुछ अरसे के लिए इस्तेमाल में रखिए। टबैकम 200 2 से 3 कतरे 1 चम्मच पानी के अंदर सिर्फ एक बार ही लेनी है और कुछ अर्सा इस्तेमाल के बाद आपके ये सिम्टम्स बहुत बेहतर हो जाएंगे और जब सिम्टम्स बेहतर हो जाएं तो इस मेडिसिन को फिर छोड़ दीजिए। व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। व्यूअर्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोस को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में फिर से हाज़िर होऊंगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।